ऐसे संडे को सोचते हुए अपने लोग सोचते गाड़ी साफ़ कर ले, जैसे कि अभी मैं कर रहा हूँ, देख सकते हो। तो ये इतने हाई टेम्परेचर में डायरेक्ट डाल देते हैं अपने विंडशील्ड पर, क्या पानी उबलते, मतलब देखो ठंडा पानी डाल देते हैं, और जैसे गाड़ी हाई टेम्परेचर पे रहती है तो उबलता हुआ ये कांच जो है ना एकदम क्रैक भी हो सकता है। और आप बहुत ज़्यादा एक्सीडेंट वगैरह जब होता है तब ये काफ़ी ज़्यादा नुकसान कर सकता है आपके गाड़ी को। और जो इसमें वो रहता है, तो ऐसे डायरेक्ट मत डाला करो, जैसे मैं देखो हल्का हल्का पानी लेकर कर रहा हूँ वैसे ही साफ़ करना चाहिए।